एक जीवंत अफ्रीकी गांव के बीचों बीच, जो पहाड़ियों और फुसफुसाते बबूल के पेड़ों के बीच बसा हुआ है, में नाला नाम की एक लड़की रहती थी। नाला छोटी सी उम्र से ही अपने साथियों के बीच न सिर्फ अपनी चमकदार, जिज्ञासु आंखों और संक्रामक हंसी के लिए, बल्कि अपने सिर पर बालों की पूरी तरह से अनुपस्थिति के लिए भी अलग दिखती थी। उसकी चिकनी खोपड़ी गांव के बच्चों के बीच आश्चर्य और उपहास का विषय थी, जो अक्सर उसे बाल्डी या चमकदार सिर जैसे नामों से चिढ़ाते थे। चिढ़ाने के बावजूद नाला में एक ऐसी आत्मा थी जो तानों से अछूती लगती थी। उसे जानवरों की संगति में सुकून मिलता था। वह नदी के किनारे दरियाई घोड़ों के साथ और बाओबाब के पेड़ के नीचे बुद्धिमान बूढ़े कछुए के साथ घंटों बिताती थीं। उसकी दादी माटी, जो गांव की एक पूजनीय बुजुर्ग थीं, नाला की विशिष्टता को अभिशाप के बजाय एक आशीर्वाद के रूप में देखती थीं। नाला मेरे प्यारे, माटी कहती, उसकी आवाज ज्ञान से भरी हुई थी। तुम आसमान में चांद की तरह हो, अपने आसपास के सितारों से अलग, फिर भी अपनी रोशनी से दुनिया को रोशन कर रहे हो। नाला ने माटी के साथ इन पलों को संजोया, जिसने उसे अपने लोगों की प्राचीन कहानियां और पहाड़ियों में प्रचुर मात्रा में उगने वाली जड़ी बूटियों के उपचार गुणों के बारे में बताया। साथ में वे जड़ें और पत्तियां इकट्ठा करते, ऐसी औषधियां बनाते जो गांव वालों के दर्द को शांत करती और जरूरतमंदों को आराम पहुंचाती। एक तपती दोपहर, जब सूरज आसमान में आग के गोले की तरह भारी था, गांव में सूखा पड़ गया। फसलें मुरझा गईं, नदियां सूख गईं और जानवर प्यास से थक गए। बुजुर्ग गंभीर घेरे में इकट्ठे हुए। उनके चेहरों पर बाओबाब के पेड़ की जड़ों से भी गहरी चिंता की रेखाएं उभरी हुई थीं। माटी जब पहाड़ों के भीतर छिपे एक दूर के नखलिस्तान के बारे में बात कर रही थी, तो नाला ध्यान से सुन रहा था। ठंडे पानी और हरे भरे हरियाली का एक स्थान जो सूखे से अछूता था। लेकिन यह एक जोखिम भरा सफर है, माटी ने चेतावनी दी। उसकी आवाज में चिंता थी। कई पीढ़ियों से कोई भी वहां नहीं गया है। बिना किसी हिचकिचाहट के नाला ने यात्रा करने के लिए स्वेच्छा से आगे आने का फैसला किया। बुजुर्गों ने हिचकिचाहट दिखाई। उनकी आंखें अनिश्चितता से चमक रही थीं, लेकिन माटी ने स्वीकृति में सिर हिलाया। जाओ मेरे बच्चे, उसने नाला के हाथ में एक छोटी थैली थमाते हुए फुसफुसाया। हमारे पूर्वजों की आत्माएं तुम्हारा मार्गदर्शन करें। अपने दिल में दृढ़ निश्चय और प्रावधानों से भरी थैली के साथ नाला अगले दिन भोर में चल पड़ी। रास्ता ऊबड़ खाबड़ और कठिन था, घने जंगलों और खतरनाक चट्टानों से होकर गुजरता था। सूरज की किरणें उस पर पड़ रही थीं। उसकी किरणें आशा की किरण की तरह उसकी चिकनी खोपड़ी पर पड़ रही थीं। जैसे जैसे नाला एक शेरनी की सहज प्रवृत्ति और एक हिरण्य की कृपा के साथ जंगल से गुजरती गई, दिन हफ्तों में बदल गए। उसे भयंकर तूफानों का सामना करना पड़ा जो उसे बहा ले जाने की धमकी दे रहे थे, और जंगली जानवरों का सामना करना पड़ा जिनकी दहाड़ घाटियों में गूंज रही थी। लेकिन नाला ने आगे बढ़ना जारी रखा। उसकी आत्मा उस बाओबाब पेड़ की तरह अडिग थी जो समय की हवाओं के खिलाफ खड़ा था। आखिरकार परीक्षणों और क्लेशों की अनंतता के बाद नाला नखलिस्तान में पहुंच गई, पहाड़ों के पालने के भीतर बसा एक छिपा हुआ स्वर्ग। हवा में टपकते पानी की धुन और खिलते फूलों की मीठी खुशबू थी। नाला के चेहरे पर खुशी के आंसू बह रहे थे जब वह ठंडे तालाब के पास घुटनों के बल बैठी थी और अपने सूखे गले को तृप्त करने के लिए मुट्ठी भर पानी भर रही थी। जब नाला एक ऊंचे ताड़ के पेड़ की छाया में आराम कर रही थी, तो उसने देखा कि ग्रामीणों का एक समूह उनकी आंखों में आश्चर्य के साथ आ रहा है। उसकी यात्रा की खबर पूरे गांव में जंगल की आग की तरह फैल गई थी, जिसने लोगों के दिलों में उम्मीद की चिंगारी जला दी थी। तुमने हमें बचा लिया, नाला, गांव के मुखिया ने कहा। उसकी आवाज श्रद्धा से भरी हुई थी। तुम्हारे साहस और दृढ़ संकल्प ने हमारी जमीन पर फिर से जीवन ला दिया है। उस दिन के बाद से नाला को अब चिकनी खोपड़ी वाली लड़की के रूप में नहीं जाना जाता था। वह गांव के लिए लचीलेपन और ताकत की प्रतीक, आशा की किरण बन गई। जो बच्चे कभी उसे चिढ़ाते थे, वे अब उसके इर्द गिर्द इकट्ठा हो गए, उसके कारनामों की कहानियां सुनने और उसकी बुद्धिमत्ता से सीखने के लिए उत्सुक थे। माती ने गर्व से मुस्कुराया
जब उसने अपनी पोती को अपने लोगों के बीच एक नेता के रूप में खिलते हुए देखा, उसकी आत्मा उतनी ही उज्ज्वल थी जितनी कि अफ्रीकी सूर्यास्त, जिसने आकाश को नारंगी और सुनहरे रंगों में रंग दिया था। और जब नाला गांव के सामने खड़ी हुई, उसका सिर ऊंचा था और उसका दिल कृतज्ञता से भरा था, तो उसे पता था कि वह वास्तव में आकाश में चांद की तरह थी, अपने मतभेदों के बावजूद नहीं, बल्कि उनके कारण चमक रही थी।